तर हे महाराज बचनदास जी आहेत यांची ही चालती फिरती आ, ही तपस्येची कुटी आहे ही छोटीशी गाडी बघा साठी त्यांनी तयार केली चोवीस वर्षच जवळपास यांना लागणार आहेत ह्या परिक्रमा मध्ये म्हणून त्यांनी कशी कशी व्यवस्था केली आपण हे मॅनेजमेंट समजून घेऊ आपण व्यवस्थित हे बघा यांचा गॅस आहे बाकी सगळे सामान आहे जे काय लागते ते और सायकल कब इस्तमाल करते इससे चला जाऊंगा हाँ हाँ हाँ। तो फिर आ जाता हूँ अच्छा। सामान ले जाता ला, में, में पड़ता है हाँ हाँ। तो उसके मुझे सुविधा हो जाती है मतलब हाँ हाँ। तो आपका ये चलता फिरता घर ही है ये तो हमारा घूमता ही है हाँ। बिल्कुल और कितना वजन होगा इसको इसको ढकेलते कैसे आप अकेले ढकेलते कोई मदद करते इसको मदद आप लोग ले जाते घर का मोबाइल ले जाते हैं अच्छा अच्छा कोई दिक्कत नहीं होती हाँ मुझे जेवर गाड़ी पूरे ढकलाई दिना लोग जाते हैं हाँ हाँ ट्रैक्टर वाले भी ले जाते हैं मतलब आपको जहाँ तक आगे जाना है वहां बड़ तक बड़ वो लेके आके रख देते हैं और फिर आप आगे वापस आपकी परिक्रमा शुरू करते हैं वहाँ से हमारी वहीं से चालू होती है ऐसे हम हमारी माँ है डंडो गाड़ी हम यहाँ ले आए तो वहीं जाना आना पड़ेगा हाँ लाइट सा सोलर से पैनल बसौले लाइट पने, खाली गैस तो है सामान सा है। मैं साइज घर प्रत्येक व्यक्ति ला हाँ हर आदमी को इतने बड़े साइज का घर ठीक ठाक है हम खाम खा ज्यादा बड़े बड़े महल बना के उसमें फंस रहे हैं और संसार में घुस है। <laughs> रहे हैं और संसार तो पूरा नहीं होने वाला हाँ जी तो के लिए की बात है हाँ ये है बड़ा चाहिए <laughs> <laughs> जनकल्याणासाठी त्यांची ही जवळपास चौथी दंडवत यात्रा आहे दंडवत यात्रा म्हणजे एकशे अकरा दंडवत ते अशी जमिनीवर घालतात आणि त्याच्यानंतर पुढे हा तर रोज असे एकशे अकरा दंडवत घालत पुढे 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 ते जात असतात रोज एक सो अकराही करते किंवा एक सो करते करते आगे जाते एक सो फिर आगे जाते ऐसा करते जिन्मे किती दंडवत होते एक सो गो एकसठ ग्यारह सौ इकसठ इकसठ ग्यारह सौ इकसठ एक ही इक जगह होगा हाँ यहाँ से जहाँ हमने ग्यारह सौ इकसठ रखा है यहाँ हमारा एक सौ इकसठ करना है फिर हाँ। तो आगे बढ़ेंगे हाँ। एक आगे होते एक से इकसठ दंडवत प्रणाम करता से ग्यारो ग्यारो था अन्य ग्यारह इस जगह खड़े हमें ग्यारह सौ करना है ग्यारह सौ इसी जगह पे उसमें कितने घंटे लगते आपको घंटे म्हणजे रोजचे सहा तास हे इथं दंडवत प्रणाम करून अकराशे साठ एकसठ एक दंडवत प्रणाम करून मग ते पुढे जातात म्हणजे जवळपास रोजचं स्पीड त्यांचं सहा ते सात फुटचं ओके अशा करत करत चोवीस वर्षामध्ये ही ही हो परिक्रमा ते पूर्ण करतील असे वचनदासजी ज्यांनी कृष्णाला वचन दिलेलं आहे की मग या परिक्रमा पूरी करतूंगा आपण जिथे जी धन्यवाद सलाम नमस्कार और नमन ऐसे महात्मा को जो इस तरह की कठोर तपस्या की परिक्रमा गोवर्धन के महाराज के चरणों में अर्पित करके भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है